أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. جب آپ کے دوست بلند آواز سے درود شریف پڑھیے، السلام والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک و اصحابک یا نور اللہ. ختم شریف کا خیال ہے شریف، لیکن ساڑھے بہن بھائی آپ نے فرمایا کہ میں ایک دو گزارشات آپ اللہ کی خدمت میں پیش کرا. جیسی صورت حال ہے یہ اندر تاراش کرنا زیادہ مناسب نہیں. تمام پیر بھائی اور تمام پیر بہنیں خاموشی کے ساتھ سہیں گا. حاجی صاحب گزارش ہے ایک منٹ کے لیے لگ جو خیال چنگڑے یہ نہ سننا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ حضرات ماشاء اللہ سارا دن اور گزشتہ رات اور پھر آج دی ساری رات سرکار کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کے اندر جشن ولادت کی خوشیاں منا رہے ہیں. اللہ کریم آپ حضرات دا یہ عقیدت احترام محبت میرے سرکار کی محبت کی خاطر اپنا آرام قربان کرنا. اللہ کریم آپ دی ساڈی سب دی یہ محبت خدمت اپنے دربار کے شور شرف قبولیت نصیب فرمائے. میرے بھائی جشن ولادت والی رات گزری، دن پھر محبت نہ جس طرح آپ حضرات نے سارا شہر دے اندر پیدل چل کے پیارے محبوب نال اظہار محبت ساڑھے مرشد کریم دے دینگر صاحبزادے آپ دے کل کچھ دوست 12 ربیع الاول دے موقع تے انٹرویو کرنے واسطے آئے تو آدھے نے کہ سائیں آپ کو کیسا لگ رہا ہے. آپ نے فرمایا بابا اگر مٹی بھی کپڑے کو لگتی ہے تو ایسا لگتا ہے کہ سونا لگا ہے. یہ محبت والوں کی مجلس ہے، یقیناً اتھے آن ایک بیٹھنے بہت سارے چہرے کچھ تھکاوٹ تو ماشاء اللہ عقیدت و احترام قائم ہے لیکن تھکن بھی ہے، کچھ چہرے مرجھائے نے. ایک بات یاد رکھو کہ کس عبادت کے اندر یہ تھوڑا ساڈا بیٹھنا حضور دی محبت کے اندر ہے، تو حضور دی محبت بہت بڑی عبادت ہے. یہ جڑا بیٹھنا ہے یہ رائے گاہ نہیں ہے. میرے محبوب مرشد کریم فرمایا کہ جتھے میلاد پاک کا لنگر ہوئے وہ اگر تہاڈے دشمن دے گھر بھی ہوئے تے تقسیم ہو رہا ہوئے تے او دے اندر اپنے لئی دل وچ بغض نہ رکھو بلکہ اس لنگر والی لائن وچ اپنا دامن پھیلا کے کھڑے ہو جاؤ. سبحان اللہ. آپ فرمایا کہ جڑا بٹ رہا ہے حضور دے نام تے جڑا تقسیم ہو رہا ہے اس دے اندر جو فیض جو برکت اور جو مہربانی ہے یہ کوئی دیکھن والی اکھی دیکھ سکے. تو میری گزارش یہ ہے کہ جس طرح آپ بیٹھے اور ختم شریف کی مجلس ہے یہ لمحات بڑے قیمتی لمحات نے، اس نو معمولی نہ جانو.
जो कोई मजदूर मजदूरी कर हटे तो फिर मजदूरी देने का वेला आता। कल रात भी जागे, अज दिन भी सारा रात उस तरह का तुम आराम नहीं मिलिया। गलियां बाजारों के अंदर हजूर के नारे लाए, सारी रात सख्त जमीन पर बैठे हो, लेकिन हजरत बुले शाह फरमाया कि खबर तड़ा पो सही बुलिया तो जदा मुँह ते आओ सही मिट्टी। जो मैं जाहिरी अखा बंद हुई और हकीकी अख खुली, सच्चियां दा सच्चा वादा। मेरे दादा मुर्शिद करीम आप दे मुरीदीन दे विचों एक खलीफा साहब फौत हो गए, दुनिया तो पर्दा कर गए, तो उस इलाके दे जिहड़े बुजुर्गान उस साईं दे खलीफिया नाल दिली तौर ते कुछ लफ्ज के लाना चाहिए है, कोई एडी अकीदत और एहतराम ना इन रख दे, दिल च कुछ ना कुछ उन्होंने बारे मैल आ। लेकिन जो वो फकीर साहब दुनिया तो पर्दा किया, लहद च उतारिया चेहरे तो कफन अजे हटाया बंद नहीं किया, कफन हटिया है, जो तो लहद च उतरे ने वो सामने खड़ा फकीर जरा अदावत रखता दी साई दे फकीर ना। अचानक क्या देखता है कि उस फकीर ने अख खोल दी और अख खोल के उसे वालों बड़े जलाल नाल वेख्या। वो रोंदे हुए वापस पलटे, उस तो बाद हजरत दे फकीर नाल दिली बुख छोड़ दिता। मेरे भाई ये नेमत सिर्फ इस वास्ते नहीं आप हजरात को बुलाया गया कि सारी रात मुख्तलिफ नाता मुख्तलिफ खिताबात और तकारीर सुनन तो बाद असी अपना दामन झाड़ के उठ के चले जाइए, साढ़े अखलाक के अंदर साढ़े किरदार के अंदर बेहतरी ना आवे। साढ़े हादी साढ़े मुर्शिद करीम दे बहुत कामिल फकीर हजरत सखी सैयद याकूब शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह ने एक दिन गल सुनाई। एक नवा नवा तालिब इल्म पढ़ के आया, कामिल मुर्शिद करीम एक दिन नमाज पढ़ी, नवा नवा बंदा पढ़ के आया हो तो फिर सामने वाले दे उत्ते दिल करता भी हर बंदे दे उत्ते बंदा टीचर लग जाए, जोश आई जवानी का आके तो जुमला बोलते ने सरकार की नमाज के उत्ते उसने कोई जुमला बोलिया। इमाम कई बैठे ने, इमाम साहब मसाजिद के इमाम ने, पढ़े लिखे दोस्त ने, तशरीफ फरमा ने, थोड़ा जहा मकाम गौर फिक्र जिस इमाम के पिछे चंद मुख्तदी होन उन्हों मुख्तदी अगर टोक देवे तो इमाम साहब जलाल करते ने, तू मुख्तदी है मुख्तदी रहो, तू मेरा उस्ताद न बन। जो साईं नूं यह जुमला बोलिया तो आपने उसकी तवक्को के खिलाफ, उसने क्या आपको नमाज पढ़नी नहीं आती, आपने दोनों हाथ एक बन ले तो फरमाया किबला सीख लेते हैं नमाज को, आपने फरमाया सीख लेते हैं नमाज को। सुना जो इतने जुमले फरमाए उसनों तो तवक्को ही नहीं सी कि यह जवाब आएगा, उन्होंने तो मेरे नाल बहस करेंगे। अज साडे घरां दे अंदर जिहड़े फसादात ने ये क्यों ने, फजूल का बहस फजूल का मुबहसा, एक दूसरे को नीचा दिखाने का शौक कि मैं तेरे तो बेहतर हाँ, मैं तेरे तो एक अल्लाह के पर गुजीदा नबी गालिबन सैयदना मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम रब्बी करीम ने फरमाया मूसा कायनात की जिहड़ी सब तो मेरी हकीर मखलूक है उसको ढूंढ के ले आओ। सैयदना मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम घूमे फिरे देखिया खाली हाथ हाजिर हो गए, फरमाया अर्ज की मौला करीम तेरी सारी मखलूक ते नजर दौड़ाइए अपने तू हकीर, अपने तू हकीर तो किसी को नहीं पाया। लकरी ने फरमाया मूसा
अगर बकरी का बच्चा भी तुसी उठा के ले आओ तो सफे नबूबत तो बाहर कर। सुना रब करीम जल्ला वाला आज भी पसंद है हजरत दे आस्ताने तू दरगाह पाक तू जो तो वापस लौटो सारी रात कितनी नूरानी गुफ्तगू हजरत नईमी साहब ने फरमाई। हजरत डॉक्टर साहब ने सानू हजूर के शान फजाइल हजूर के अखलाक दे विचू कितनी चुन के मोती पेश किते। और माशाअल्लाह मेरे सामने मैं देख रहा इन्होंने चेहरे बड़े पढ़े लिखे लोग बड़े साहेब शौक लोग लेकिन जो अपनी जात से आँदी है उदो साढ़े अखलाक में पता नहीं की हो जाता उदों असी सारे अखलाक में भुल के मुर्शिद करीम की तालीमात में भुल के आप हजरात में चुके इस वास्ते कभी टाइम नहीं कढ़िया जेड़े संगियां दे सिर ते ताज शरीफ है ना अपने महबूब मुर्शिद करीम ताज शरीफ वाले साईं दी कभी सीरत पढ़ के देखो पता चले कि कितनी बड़ी नेमत है। इतों जो वापस लौट के जाओ कोई पूछे कि सारी रात जाग के आए सो सख्त जमीन ते बैठ के आए सिख के की आए तो जवाब होना चाहिए है। मैं दो लफ्जा अर्ज कर देवा कि सरकार की मोहब्बत के अंदर हजूर की इतिबा करनी है ये सिख के आया है। आका की मोहब्बत के अंदर आका की गुलामी का जज्बा जिना दिलों के अंदर मौजूद है अगर इतू जाके भी तोड़े मेरे अखलाक फर्क ना आवे रिश्तेदार जुबान बद अखलाकी गली मोहल्ले के अंदर बद अमनी और बद किरदारी वाला मामला अगर रखना है सुना ये जी असा निस्बत कायम की थी है तोड़े ते मेरे मुर्शिद करीम आप फरमाते सन फकीरों आपका और हमारा ताल्लुक अल्लाह के जिक्र का है आपका और हमारा ताल्लुक मेरे नाल बोलो ताकि सबक याद हो जाए। आप फरमाते थे आपका और हमारा ताल्लुक अल्लाह के जिक्र का है बोलो फिर अल्लाह के बोलो अल्लाह के जिक्र का है। फरमाया जो फकीर जिक्र नहीं करते हम उन फकरा के घर में नहीं जाएंगे। फकीरा रो रो के माफी मंगी फरमाया आप जिक्र का वादा कर लें हम आ जाएंगे। बहुत सारे ऐसे लोग जेड़े कहते हैं जनाब साडा कल्ब रोशन नहीं होता दिल की कली नहीं खिलती। साढ़े सिंह के अंदर एक बहुत बड़े सैयद बुजुर्ग होए ने साईं दे फकीर होए ने उन्होंने जात बिरादरी वाले सैयदा जो साईं मिलते सन ना छोटे उम्र के बच्चे भी सन जवान भी सन आप झुक के हजूर उन्होंने मिलना साईं बादशाह ने दस्त चुमने तो वो जो बड़े शाह साहब किबला ना अपनी औलाद नूं अगे छोटे बच्चों नूं फरमाते सन ओ भाई साईं तुहाडा अदब करदा है ते तुसीं टिड़दे हो तुसीं आदे हो असीं साईं तों अफजल हां साईं तां अदब करदा है हजूर की वजह तों वो अदब करके उहदे दर्जे होर ते जिहड़ा इह आखे कि अपने आप नूं अफजल जाने फरमाया जिहड़ा इह सोचे वो अपने दिल के अंदर कालक करदा है। अगर ये तालीम एक सूफी वास्ते एक पीर घराने के बच्चों के वास्ते है तो फिर जेडे मुरीदीन ने मुहिबीन ने मुतालकीन ने अगर आप हजरात आखिर के जनाब पहला कम जाके केड़ा करना है तो सुना रिस्क हलाल का एहतमाम करना रिस्क हलाल का एहतमाम करना है डंडी नहीं मारनी हरामखोरी नहीं करनी किसी का हक नहीं मारना जाके अगर किसी नाल कुछ ज्यादती दानिश्ता या गैर दानिश्ता हो चुकी अल्लाह दे कामिल वली दे रोजे दे साए दे तले अज तौबा करके उठना है। डॉक्टर साहब ने बड़ी नूरानी गुफ्तगू फरमाई साढ़े मुर्शिद करीम में जो बाज तालबा ने आके अर्ज करनी हुजूर ज्यारत रसूल करीम का कोई वजीफा अता फरमाए तो आपने फरमाना आंखों में हराम लिए फिरते हो और हुजूर के दीदार की तलब करते हो तुम्हें शर्म नहीं आता पहले आंखों को धो के हुब्बे रसूल में पाक तो कर पहले निगाहों को तहारत तो दे लो
मेरे भाई अगर सही माने दे अंदर ताज शरीफ पहनने वाला गौसे पाक का मुरीद होवे सच्चे माने च हथ अपने मुर्शिद कामिल दे हथ च देवे उसे वेले उसके दिल की कली खिल जाए जिक्र फिक्र की लज्जत नसीब होवे लेकिन अगर पेट च लुकमा हराम होवे जबान ते झूठ होवे किस तरह इबादत की लज्जत आ सकती और उर्स ये हाजरियां कोई मेले ठेले नहीं जरा कुछ बार लगता है यह साड़ी मर्जी नाल नहीं दोस्त अपने ख्याल नाल लांदे ने लेकिन याद रखो मुर्शिद करीम दे आस्थाने तू हो के जान तू बाद अगर तेरे अखलाक तेरे किरदार च फर्क ना आवे मकाम गौर फिक्र है सवालिया निशान है असा तो उन्होंने लोगों ने देखा है कि जेडे अपने हादी अपने मुर्शिद करीम दे आस्थाने ते इस अंदाज जाते सन मेरे मुर्शिद ग्रामी हजरत ताजदारे मुहद्दिस मशहूरी करीम की बारगाह पीर खाने तो एक दिन घोड़ी भेजी नमाज जुमा के वास्ते घोड़ी कहना भेजी मुर्शिद करीम ने साडे मुर्शिद करीम वास्ते सवारी भेजी उन्होंने मुर्शिद करीम ने हजूर उस दिन बड़ा सख्त बुखार से कैसी बुखार की कैफियत से जो तो पैगाम मिलिया आप लेटे सन बिस्तर पे बिस्मिल्लाह पढ़ के वजू उठे सुभान अल्लाह वजू फरमाया बाहर आए खादमा ने अर्ज की हजूर साइया ने तुहाडे वास्ते घोड़ी भेजी हजूर इस ते बैठो ते आओ आपने फरमाया मेरे पीर की सवारी इस वास्ते तो नहीं कि मैं ये ते सवार हूँ मेरे मुर्शिद करीम की सवारी इस वास्ते तो नहीं कि मैं इस ते सवार हूँ अदब दे नाल घोड़ी दी वाग पकड़ी उस आलम दे अंदर जोड़े उतारे अपने मुर्शिद करीम दे आस्थाने वाल चल पे जो पहुंचे तो फिर शाइया ने वो रंग अता किया मकाम अता किया इतने कितने लोग ऐसे ने जिहड़े सिगरेट तो बाज नहीं आ रहे सूद के कारोबार तो बाज नहीं आ रहे हलाल हराम दे अंदर खान पीन दे अंदर तमीज नहीं फिर आके शिकायत करते हैं कि जिक्र फिक्र की लज्जत नहीं आती जनाब हजरत बायजीद बुस्तानी का नाम सुने आप हुजूर नूं पता चले कि फलां जगह ते कोई अल्लाह दा वली है आपने फरमाया अगर अल्लाह दा वली है तो ज्यारत करनी चाहिए आप तशरीफ लै गए जो बैठे देखिया वह अमल कोई हलाल नहीं देख रहा कोई हराम नहीं देख रहे जो आ रहा खा रहे रात हुई मुसल्ले ते बैठा तो सारी रात मुसल्ले ते रोंदा रहा सूफी मिजाज लोग जिक्र फिक्र दे तालिब फकीर जरा कन चार के सुने इस गल मुसल्ले ते जारी करता रहा रोंदा रहा आहो बुका करता रहा आपने गल समझ आ गई सुबह उठे तो आपने फरमाया जनाब अगर कभी मौका मिले तो सन में खिदमत का एक शर्फ अता करना कभी साढ़े को आना फरमाया जी हजूर ठीक कुछ वक्त गुजरिया वो हजरत को मेहमान आए आप को हलाल दे चंद टुकड़े सुकिया रोटियां दे आपने वो अता किया गले तो गुजरना मुश्किल है वो रोटी के टुकड़े खा ले रात हुई सारी रात पहले जागदा सी उस दिन इशा नमाज पढ़ी तो एवं अद्धा पौना घंटा जिक्र कर सकिया नींद आई सौ गए दूसरे दिन फिर साइया ने वह तैयब ताहिर परहेजगारी वाले लंगर के टुकड़े अता किए अमित भाई अब थोड़ा जागना भी होगा फरमाया है तो अब थोड़ा जागना भी होगा तो मैं अर्ज कर रहा दूसरे दिन भी टुकड़े खा दे उस रात इशा नमाज मसे पढ़ी थे कोई जिक्र फिक्र सौ गए
सुबह उठे तो आके आदे ने साई तू मेरे को मेरा हाल खोलिया, यानी मेरे को मेरी फकीरी खोलिए जनाब। उस वक्त सरकार इन करके वेख्या ते फरमाया कमलिया झलिया तेरे को फकीरी ते हाल हाई कदर तुझे को जूरो जेड़ा मैं करेंदा सु फरमाया हलाल हराम केड़ी शे आउंदी है या रगड़ी में ना है ते जदो शाम बाना है मुसल्ले में ते शैतान तेरे अंदर हलूल करदा ते तेरे को चीका ते शैतान मरेंदा तन लगदा तू बड़ा सूफी बड़ी बात कर रहे। जिस आदमी दे पेट च लुकमा हलाल नहीं ओदा जिक्र ओदा फिक्र परवान नहीं चढ़ता दुए लफ्ज आखो जाग नहीं लगती। इत्थे कई दोस्त नादान हराम दे कम दी बुनियाद रख के आके पीरा को दुआ मंगा रहे होंगे जी दुआ मंगया अल्लाह बरकत दे कम हराम दा करके आके मुर्शिद नु आखना बरकत दी दुआ मंग। ईमानदारी नाल दसो वो दुआ नफा देगी मुर्शिद नाल जंग मुर्शिद दे फरमान नाल जंग मदीने वाले साईं दे नाल जंग अल्लाह साईं जल्ला शानू नाल जंग। इतने महाज खोल के तो फिर इंसान आखे कि मेरे हालात तब्दील नहीं हो रहे। एक तो ये सबक याद रखो दूसरा अपने हालात में सोना बेहतर करना है। किस अंदाज बेहतर करना है मैं मिसाल दे नाल गल समझाऊं। साढ़े मुर्शिद ग्रामी दे आस्थाने ते बड़े साई करीम तशी फरमा सन ते कुछ हिंदू लोग भी आ जाते सन अपने मसाइल लेके कई गैर मुस्लिम हजूर दे हक ते मुसलमान हुए। एक दिन एक हिंदू आया उन्हां लई बर्तन अलहदा लंगर पाते होंगे सन साहबजादा साहब की तवज्जो ना रही ते लंगर दे अंदर गाय का गोश्त बनया हुआ वह प्लेट डाल के लंगर दे दिता गया। हिंदू पहचान गया कि यह गोश्त गाय का है तुम पता हिंदू गाय का गोश्त कि भाई हम हिम्मत ना सुनो अहमद भाई का फरमान है मेरा कोई प्रोग्राम नहीं कि मैं थोड़े को बोला थोड़े में कोई आसारे जिंदगी नहीं लगते बाहर थोड़ी हिम्मत है साढ़ा शिकवा नहीं मिलता लेकिन प्यार भरा थोड़ा जाइए जरा पांच मिनट जागण का मुजाहरा फरमाओ ताकि फोकस रखो। हिंदू दे सामने जो गाय का गोश्त साहबजादे की ख्याल न रहा तो वह गोश्त सामने आ गया उन्हें वेख्या तो उन्हें गोश्त खाण को इनकार कर दिता। अजे मुसलमान तो है नहीं साईं करीम तक गल चली गई कि साहबजादा साहब की तरफ ख्याल नहीं किया गया तो लंगर गाय का आ गया तो खाता आप हजूर के हाथ से लठ मुबारक असाब मुबारक अपने नींगर साहबजादे लठ उठा के आओ फरमाया आपको पता होना चाहिए कि जो हमारे दरवाजे पे आके बैठा है ये नहीं खा सकता इसके धर्म में ये जायज नहीं है। जो तो इतने अखलाक दे नाल अपने साहबजादे नू एक हिंदू दी खातिर मुर्शिद गरामी ने छड़ी उठाई हिंदू दी ने चीखा निकल गई कहने लगा सोना मैं गुनाहगार दे वास्ते अपने नींगर साहबजादे नू मार हुजूर जो पक्या है मैं खावांगा। सोना ये लोग ने जिन्हां दे हालात ते किरदार दे नाल लोगां दी जिंदगियां बदलियां ने खाली तकरीरां सुन के ते जनाब नाथ खाना दे उत्ते पैसे लगा के ते चले जाना मकसद नहीं। अल्लाह दी सद्दी कसम है ओ फकीर ओ गरीब मिसकीन जिन्हों घर मोटर ते बैठ के आन दा किराया भी नसीब नहीं जो तो मुर्शिद करीम दी मोहब्बत दे अंदर अपने घर तू चल के आंदा है अपने हादी दे दरवाजे दे उत्ते लखा रुपए कुर्बान करने वालों ओदे एक एक कदम की अजमत से कुर्बान जाओ। याद रखो अल्लाह ने मुर्शिद दिता है तो कदरदान दिता है मेहरबान दिता है। नोट वेख के नोटा वाली सरकार वेख के मुरीदा नाल मुहब्बत के दर्जे कायम नहीं की थी। ये तालीम है साढ़े मुर्शिद ग्रामी की। एक वडेरा आ गया सोने की अंगूठी पाई मेरे हादी के सामने मेरे साईं दा जलाल वेखो हाथ ही नपया ते फरमाया जमींदारी दा जोर है हाथ एक सोने दी अंगूठी फरमाया जमीन दा जोर है यानी जमीन चौखी है तेरे को या जहानी दा नशा है। फरमाया हुजूर
फरमाया ये तेरी औरत के लिए है, तेरे लिए नहीं है। फरमाया हुजूर गलती हो गई। घर जाके वो उतार के अपनी बेगम का जेवर बनवा देते गए। मेरे भाई तुसी कमजोर लोग नहीं, अज जो आस्तान शरीफ तू जाओ ये तरजीह हाथ च रखो, रिश्के हलाल सिदके मकाल पाक खाना ते सच बोलना, ते उस तो बाद जी थोड़ी उसी नमाज, जरा थोड़ा उसी जिक्र, जरा थोड़ा उसी फिक्र, जरा तुसी अल्लाह अल्लाह कर सो वो असर पता है कि नहीं कर सी। हाथ च गोली हो, हाथ च के हो, हाथ च गोली पकड़ के किसी मारीे सामने वाला मर जाएगा यार, पिस्तौल की गोली फिर भी नहीं मरेगी, जितना जोर नाल मारी। तुसी आखो जी मामूली जी को कोई खराश आ जाए, मरदा उसे गोली में बंदूक के रखिए ते जे फिर मारिए हाथ उत्ते रख के रब बचाए ते बचाए, बाकी बचण वाली रब करीम बचाए ता बचाए। वो गोली तेज असर करण वाली बन जाएगी, गोली तो हुई है पर बंदूक के चाहिए थे बड़ी डाढ़ी हो गई है। जिक्र फिक्र तो ही है पर जब पाक खाएगा तो सच बोलेगा, वो तेरी इबादत गोली वांगू असर करेगी। ना तेरा देव हर कोई आखे ते मैं भी आखा, ना देव ओ बिन मुर्शद ओ ना नहीं लभदे, मतारुल मरसे मोहब्बत जरा नींद बर्दाश्त कर रहे हो ना, ते नींद आ भी रही है उठ भी नहीं रहे, एदा भी एक अपना ही मजा है, इसका भी एक अपना ही फैज है, इसकी भी एक अपनी बरकत है। कोई दुनिया की महफिल आती ते छोड़ के चले जाते, नींद में भी सख्त जमीन बैठ के झूलन वाले नु पता है नफे दा सौदा है, सौदा नफे दा है। हजरत हातिम सब रहमतुल्लाह ताला अलैह दुकानदार से एक माई आई, उस माई दा वजू टूट गया, आवाज कुछ पैदा हो गई, माई शर्मिंदा हुई दुकान के अंदर। मौलाना बड़ी तवज्जो वाली गल है, माई शर्मिंदा हो गई, पची हुई सिर तले कर गई कि अल्लाह दे वली ने बहुत बड़े बुजुर्ग ने मैथों बेअदबी हो गई है, इख्तियार इसका नहीं सी, लेकिन जो तो सरकार वेख्या ना भाई माई शर्मिंदा हो गई, अल्लाह दे वली दी शान। अज असी अपने तू सामने वाले नु जब तक शर्मिंदा कर ना रवीए सानू आराम नहीं आता। अल्लाह दे वली दे रोजे दे साए दे तले आके बैठन वाले अज ये फैज लेके जा, इस फैज नू तकसीम कर। जो वेख्या ना वे माई तो शर्मिंदा हो गई, ते माई जो सौदा मंगया ते आ फरमाया बीबी की आख्या, बीबी की आख्या। माई फिर बोली हुजूर, फिर फरमाया थोड़ा उच्चा बोल मैं उच्चा सुन लू। जो दूसरी मरतबा माई नू तसली हो गई वे हजरत तो सुन सकते या उच्चा सुनते ने बहरे ने, माई मुतमैन हो गई। जदों तक माई जिंदा रही वो अल्लाह दा वली डोरा बन के जिंदगी गुजार छड़ी। ओ जुटे दा बोले ओ मुर्गे
भाई अगर शौक नाल कुछ लेके जाना है लंगर वास्ते तो लड़ाई करना है, बेहतर जगह वास्ते तो तकाजा करना है, लेकिन वो भी इज्जत की कसम है जी चीज लेके जाने वाली है मुर्शिद करीम करो मैं सोहनिया गल्ला लेके जाने वाली जीडिया अपने दिल के अंदर बसा दिल के अंदर घर पैदा कर। हजरत बुल्ले शाह साहब का नाम सुनया है, हजरत बुल्ले शाह साहब का नाम सुनया है, आपके जमाने के जरा उस वक्त का हाकिम सी अमन भाई हूँ इजाजत तो दो गल करिए जमा थोड़े लंगर तुफारे हो आपके जमाने में किसी बंदे ने आपकी शिकायत ला दी कि बुल्ला बड़ा आकड़ रखता है आकड़ रखता है तवज्जो थोड़ी दाएं बाएं नहीं होनी चाहिए तवज्जो बुल्ला बड़ी आकड़ रखता है हजूर ने तो सदो तमाम आ गए ते बुल्ला वो जरा शिकायत लाने वाला उसके हजूर देखे मैं ना सोचता भी बुल्ले में बड़ी आकड़ बुल्ले के अंदर बड़ा जनाब वो अंदर बड़ा तकबर है बड़ा गुरूर है सब आ गए ने ते बुल्ला बोलो नहीं आया। सुना उस वेले आखे जाओ जना दो सिपाही गलो ते बुल्ले नु पकड़ के ले आओ हजरत बैठे सन बुल्ले शाह साहब आ गए लखे जनाब कोई वजह दस सकदे हो मैं तमाम नु बुलाया है जितने मौलवी उलमा पीर मशाइख दानिश्वर अदीब खतीब नकीब ये सारे आए बैठे ने हजरत तुसी क्यों नहीं आए। फरमाया जी तुहाडा सुनेहा ही इंज दा किवें दा मैं कहा जी तुसा फरमाया आ भाई नकीब अदीब खतीब पीर शेख मशाइख आलिम फाजिल मुफ्ती सब आ जावे शहर के दानिश्वर हजूर बुल्ला ना पीर है ना खतीब है ना नकीब है ना दानिश्वर है बुल्ला तो है ही कुछ ना इन्हां विच हजूर जे मैं कुछ होवां ते आवां हजूर इन्हां दे विच मैं था इन्हां विच मैं था उस टाइम नूं समझ लग गई वे बाकी तो एवें ही फोग ने असल शै ही है पढ़ने दा नाम मान कर तू गुजार के साडे दरमियान रह के चले गए चले असी भी जाना है लाइन च लगे हुए हैं अपने अपने टाइम से जाना है लेकिन याद रखना हर किसी का जाना है कि जैसा नहीं हजूर का गुलाम दुनिया तो जाता है सरकार का फकीर जो दुनिया तो टुरदा है ओदा टुरना भी कोई आम टुरना नहीं होता कोई मामूली गल ना जानो लेकिन खात्मा जेदा अखीर ते नेक होवे जट्टा दिन भरिया उहदा जाना तोड़ चढ़न वाली गल बड़ी जरूरी है रब को डरदिया रहना चाहिदा है तकबर तो दूर अकड़ तो दूर बद अखलाकी तो दूर। मदीना तैयबा के अंदर मैंने एक आदमी ने बड़ी प्यारी गल सुनाई कि इतू लाहौर का एक आदमी है लोग उसनों अजीब तरह का तसव्वुर करते हैं दुनियादार ख्याल करते हैं मस्जिद नबवी की पौड़ियों के अगे जाके बह जाता है तो जो लोग बाहर निकलते हैं तो जुतियाँ चा के स्लीपर थले सटते हैं फरिश्ते तो सब नूं आता है भाई खुदा देना ने मैं दे दो मैं तुहाडे पैरों पवा देना पवा देना भाई तू कितने एक दी नफ्स है उस आखिया कितना मेरा बस चले उस आखिया तू क्यों करना है बाकी हजूर की मस्जिद है जो थोड़ी पैरों की आवाज़ आँगी ना छड़प छड़प तो मेरे दिल से लगती है हजूर की मस्जिद का कुछ तो ख्याल करो मेरे भाई
चीजा तो यह सन जो अपने दिलों च बसानिया सन। असा कि चीज तू बसा लिया अपने दिलों के अंदर, जिस जगह तू मुफ्त हीरे मोती जवाहर इसकी खयात मिलनी सी, अपने मुर्शिद के दरवाजे के उत्ते आके भी दुनिया के कोला केरी का सवाल करने। हजरत साईं बादशाह रज़ी अल्लाह तआला नो आपकी सीरत पढ़ के वेखो, हाकमे वक्त को नहीं डरे, वक्त के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ उसके सामने कलमा हक बोले, वजीर आजम के सामने कलमा हक बोले, साईं तो साईं रह गया, साईं के दर के उत्ते जो बौखर देवन वाले तुम्हें तो गल सुना। हजरत हाफिज अली मुराद सरदारी रहमतुल्लाह ताला अलैह मस्त फकीर है हुजूर दा, सरदारी कबीला सुना इन्हां विचों एक दिन एक मकाम ते आए थे जुल्फकार अली भुट्टो दा जलसा सी ते अचानक वो हजरत हाफिज साहब कबीला उस स्टेज पे चले गए, भुट्टो दे स्टेज पे मस्तान मजरूबान किसी ख्याल चले गए। वो जितने आ ना भुट्टो दे वजीर मुशीर एम एन ए सब उन्होंने छड़ के हाफिज अली मुराद साहब जरदारी की गुंडी हाथ पे चुमते ने सामने खड़ा हो गया, उसने बड़ी नागवार गल गुजरी, भुट्टो गल नागवार गुजरी, उसने कहा मैं छोड़ के इस मजरूब दे वाले पास चले गए। उन्होंने कहा जनाब ये ना ये बारे कावड़ ना महसूस करो, जेड़ा आखे रब करीम कर छड़दा है, फिर तो फायदा उठाना चाहिए है। उस आखे जनाब तुम ये करीब हो तो ये कोई वजारत मंग लो, कोई सदारत मंग लो, कोई मंग लो अल्लाह के वली को। भुट्टो आया करीब क्या है साईं दुआ कर मैं वजीर आजम बन गई। हाफ साहब केवल अंज देखा तो फरमाया वजीर आजम तो बन वैसे पर मां गुड्डी किन सा, थोड़ी जी तवज्जो, यानी तेरे को रिश्ता ले सा कावड़ चढ़ी नाल दे सके बाबा कि गल कर सके जेड़ा आधा ही मन ले चुप कर मन ली ये फिर सरदारियां दे घर उदी दी आई के ना आई आई ना भाई भुट्टो दी दी सरदारी दे घर आई ना ओदे नौकर चाहन ते किसी नू वजीर आजम बना छड़े ते जदो ओ वजीर आजम बन के ते दीन तू बेरा रवि दा शिकार होवे ते सोशलिज्म दा नारा लावे ते नवाब शाह दे मैदान दे अंदर खड़े होके मेरा पीर फरमावे सुभान अल्लाह। हजूर आए एक मस्त फकीर हजरत पीर साईं दा खादिम लाल सुरख दाड़ीए बाबा सामने खड़ा हो गया, उसे कहे सोना कल इत्थे भुट्टो आया जलसा कर गया लखां लोगां, अज तुसी आए हो लखां लोग ने, हजूर जलसा जलसा कदों तक खेड़दे रहना, सुभान अल्लाह जलसा जलसा कदों तक खेड़ना हजूर, अल्लाह ने तुम्हें ताकत दे रखी है ताकत इस्तेमाल कर हुक्म लाओ के चला जाए। आपने जो आजजी की फरमाया फकीर अल्लाह वाले बड़ी आजजी की चादर पा के रखते थे, फरमाया अपनी आजजी देखिए उसके किबला छुपे उसके सामने जहां छुप सके। हजरत पीर साईं ने फरमाया कि जो मेरा कामिल मुरीद होगा अल्लाह जमीन के खजानों की चाबियां मेरे कामिल मुरीद को अता करेगा। फरमाया हुजूर मैं देख रहा हूं हजरत पीर साईं के मुरीदों में आपसे बढ़ के कोई कामिल मेरी नजर में तो नहीं। उस वक्त मेरे साईं जलाल आया हिंज करके मुट्ठी बंद की थी, फिर खोली फिर मुट्ठी बंद की थी, फिर खोली फरमाया ओ उठे थे तू उठे। उस तो बाद भुट्टो की कबर लटकाने के अंदर कबर आके बन गई, दोबारा उदा उरूज उदा इकतदार न चल सकया। सुना शहनशाही फिर किस नु आख दे दे हर मुश्किल दी कुंजी यारा ओ हक मरना दे होई ओ मरद निगाह साईं सैयद याकूब शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह एक दिन मैं फरमान लगे वे मेरे इलाके दे बलोच बड़ी वड्डी दुबंदी आली पग बनने वाला वड्डी चादर बनने वाला, तो मैंने आखा मेरे को औलाद कोई नहीं, तेरा पीर आया सुनया बड़ा कामिल है मेहरबानी करा दे। फरमाया चल
हजरत पीर साई को ले गए, हजरत किबला बशर साहब रहमतुल्लाह अलैह को आखिरी बात अर्ज करा, सुभान अल्लाह, आधा हजूर मेरी चार बीवियां ने, कितनी बीवी, चार, चार इंच औलाद कोई नहीं, तुसा क्या हजूर मैं हां बलोच, ते साडे विच ना एक बड़ी अजब जी रीत है इथे, ये एक इंच औलाद हुई तो दूई तो उन कोई नहीं छोड़ना, जे करम फरमाओ तो मुड़ चवा इंच ही करो, सुभान अल्लाह, साईं अकू के सर फरमांदे ना अखा ना तके अल्लाह उन चार बेग में इंच बच्चे अता फरमा, सुभान अल्लाह, मेरे भाई ये अल्लाह करीम ने लोगों को निमता अता फरमाईया ने, लेकिन जितने फकीर फुकरा दुवेश मोहब्बत वाले आए ने, दुआ करो कि सानू इंशाल्लाह शरीका भी आए, अल्लाह करीम सानू सही माने दे अंदर अपने मुर्शिद करीम दे रंग दे अंदर रंगीन दी सादत और तौफीक नसीब फरमाए। इत्थे बहुत सारे लोग ने अगर साईं दीआं गल्लां नूं लग पे पिछे, अहमद हसन बलोच साहब बैठे ने, हजूर दे होर पुराने फकीर चेहरे पुराने पुराने नज़र आ रहे ने जिन्हां साईं नाल वक्त गुजारिया है, और इन्हां लोगों की सीरत इन्हां दा किरदार बड़ा आला है। इस वास्ते सोना जे मुकाबला करना है ना ते मुड़ प्यार दे विच मुकाबला कर, नफरत विच मुकाबला ना कर, मुहब्बत विच मुकाबला कर। अल्लाह करीम आप दा आना, अल्लाह दे इस कामिल वली दे रोज़े दे साए दे तले साडा जमा होना, जो दोस्त जिस भी अंदाज दे अंदर आए खिदमत कीती मुहब्बत दे नाल आए बैठे, किसी ने बदनी किसी ने माली किसी ने किसी अंदाज दे अंदर, और आखिर ते दुआ फरमाओ जो साडा है मदरसा पाक दा और मस्जिद दा इरादा है, अल्लाह ताला इस दे अंदर सानू एक शानदार कामयाबी नसीब फरमाए, और जमात जिथे जिथे भी है हुजूर दे गुलाम ने, अल्लाह हुजूर दी सारी उम्मत ते रहमत फरमाए। या इलाही तेरे मस्तों की खैर हो, तेरे मस्तों का सदका हम फकीरों की खैर हो। खत्म।